बारिश का मौसम है और बार बार छींकें, सर्दी, खांसी या गले की परेशानी हो रही है। तो आज मैं आपको इंट्रोड्यूस कराती हूँ फॉरएवर एलो टर्म से। इसमें है एलोवेरा, हल्दी और अदरक का बेहतरीन कॉम्बिनेशन। ये मौसमी परेशानी के दौरान आपके शरीर को नेचुरल सपोर्ट देने में हेल्प कर सकता है। अगर आप भी अपने डेली वेलनेस रूटीन में कुछ नेचुरल जोड़ना चाहते हैं तो फॉरएवर एलोटम के बारे में पूरी जानकारी के लिए यह वीडियो ज़रूर देखिएगा।